अच्छा मेरे पास ना ये एक डब्बा ठीक होने है म्यूज़िक बॉक्स। इसका प्रॉब्लम ये है कि ये ना ऑन नहीं हो रहा, मतलब ऑन तो हो रहा है, आवाज़ नहीं आ रही। मैं आपको चेक करवाता हूँ, आप देखें कि इसकी कोई ऑडियो नहीं आ रही। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह हमने इस बॉक्स को बग़ैर कुछ काविये के या बग़ैर किसी औजार के इसको ठीक करना है, क्योंकि इसका ना पूरा मुकम्मल सर्किट भी मिल जाता है मार्केट से आपको तकरीबन 250-300 में। तो अभी मैं पहले इसे ओपन करते हैं, फिर आपको चेक करवाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, कोई तार वगैरह तो नहीं उतरी हुई। तो बहुत सिंपल सी बात है, इसमें ना 2-3 चीज़ें ही होती हैं। एक इसमें बैटरी होती है, ठीक है ना। उसके बाद बैटरी कहाँ लगी है, यहाँ पर बैटरी लगी होती है, एक स्पीकर लगा होता है और एक सर्किट लगा होता है, ठीक है ना। इसको मैं पहले यहाँ से बंद कर लेता हूँ। कोई मुश्किल वाली बात नहीं है, आपने बैटरी वाली तार यहाँ से उतार लेनी है। तारें देखिए कोई नहीं उतरी, कोई तार नहीं उतरी हुई, इसका मतलब है इसका आईसी ख़राब हो चुका है। तो आपने इसको ये बैटरी वाली तार उतार लेनी है और स्पीकर वाली तार यहाँ से उतार लेनी है, ठीक है ना। और ये एलईडी वाली तार है, ये उतार ली हमने एलईडी वाली तार। अब मैं आपको चेक करवाता हूँ कि हमारे पास इसके कौन से सर्किट पड़े हुए हैं, ठीक है ना। ये देखिए। अच्छा तो ये सर्किट ना आपको मार्केट से ईज़िली 250-300 में मिल जाएगा। ये सेम टू सेम इसकी फ़िटिंग होती है, कोई मुश्किल काम नहीं है, ठीक है ना। आपने सिंपली इसको कनेक्शन मैं आपको बताता हूँ आपने किस तरह करना है। आपने इस एलईडी की तार इसको यहाँ पर लगा लेना है। ये स्पीकर यहाँ पर लिखा भी होगा स्पीकर, ठीक है ना। स्पीकर की तार आपने इस तरह लगा लेनी है। और ये बैटरी की तार है, आपने इसको इसकी नेगेटिव पॉजिटिव देख के लगानी है, ठीक है ना। पॉजिटिव वाली साइड आपकी रेड तार आनी चाहिए, जो कि मैंने लगा दी है। ऐसे सीधा कर लूँ, आपने पॉजिटिव की साइड पॉजिटिव ही लगानी है, ठीक है ना। सर्किट को मैंने अच्छे तरीके से फिट कर लिया है। आप ना ध्यान कीजिएगा, इसकी बैटरी वाली तार को ना नेगेटिव पॉजिटिव ध्यान से लगाइएगा। काली तार हमेशा नेगेटिव पर लगानी है और रेड तार उस तरफ लगानी है। तो अभी इसे ऑन करते हैं, तो आप देख सकते हैं कि इसकी ऑडियो आ चुकी है, हमारा बॉक्स बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो आपने बस इसे जेन्युइन तरीके से फिट कर देना है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा।